सत श्रीकाल दोस्तों अज की उर्दू की ऑनलाइन क्लास में तो स्वागत है अज का जोड़ा टॉपिक असी पढ़ना है वो भी हैडिंग है म एर आ मेरा भ भा आरथ भारत भारत एक कदीम कदीम का मतलब होंगे जी पुराना, बहुत पुराना। कदीम और वसी और इत हो गया और यह वो सीन ई एंड वसी वसी हम्डा विशाल मल्क मल्क मतलब वो पता कहते मुल्क है यहाँ बहुत से मजहबों के मजहबों के मानने वाले लोग रहते हैं उनमें हिंदू मुस्लिम सिख और ईसाई ईसाई एन देता है और ईद उत्ते हमजा आता है हमजा इस करके कि जो तो दो मात्राव किटिया हो तो बादली मात्रा के उत्तर हमजा इस तरह आता है ईसाई वगैरह शामिल है ਇਸ ਦੇਸ਼ ਮੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਰਿਪੀਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਚ ਹੈ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਹੈ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਆ ਗਿਆ ਸੋ ਇਹ ਸ਼ਬਦਾਂ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦਿਓ ਇਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਲਿਖੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮੇ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਮੇ ਔਰ ਮੈਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲਿਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਸੇਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸੇ ਬਹੁਤ ਸੀ ਨਦੀਆਂ ਔਰ ਦਰਿਆ ਵਹਤੇ ਹੈ जेर पालोंगे मतलब सियारी इसके शुमाल में हिमालया शुमाल कहते जी उत्तर नो। शुमाल में हिमालय पहाड़ है जहाँ बेशुमार जड़ी बूटियाँ पैदा होती हैं भारत ऋषियों सियारी सहारी पालोंगे ऋषियों वो पालोंगे थे मुनियों और पीरों कौम फकीरों का देश कहलाता है यहाँ हर तरह की फसलें फसलें फेत आता ही है पर स्वाद आता सच कहते फसलें और फल वगैरह पैदा होते हैं आबादी के लिहाज से भारत चीन के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है ਅਰੇ ਇਥੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਆਪ ਲਾਈਨ ਚੇਂਜ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ 1 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੱਕ ਜਾਂ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਭਾਰਤ ਚੀਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜਾ ਵੱਡਾ ਦੇਸ਼ ਸੀਗਾ ਪਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਭਾਰਤ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਸੇ ਭਾਰਤ ਚੀਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੱਟ ਦਾਂਗੇ ਇਥੋਂ ਇਹਦੀ ਲਾਈਨ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਵੀ ਕੱਟ ਦਾਂਗੇ ਸਿੱਧਾ ਸੋ ਚੀਨ ਕੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਸੇ ਭਾਰਤ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਸੇ ਵੱਡਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ पाला गए थे पुराने जमाने में भारत को सोने की चड़ या चिड़िया शहरी पाला गए थे चिड़िया कहा जाता था क तइम तालीम और साइंस हिंदी पंजाबी असी विज्ञान कह दें पर उर्दू दे साइंस ही कहते हैं तलीम और साइंस के मैदान में भी भारत किसी सारी पालन गए थे तरह पीछे नहीं है यह एक सेक्युलर सेक्युलर मतलब धर्मनिरपेक्ष निरपक्ष पंथ निरपक्ष देश है जहां हर मजहब मजहब व मिलत के लोग बहुत खलूस खलूसो मोहब्बत खलूस का मतलब भी उनका आपसी प्यार मोहब्बत तो भी उनका आपसी प्यार प्यार्ठा पढ़ोंगे खलुसो मोहब्बत के साथ रहते हैं भारत में बहुत सी ज़बानें बोली जाती हैं यहाँ के लोग गीत तो लोक तरह से सी ये कट देंगे अपना यहाँ के लोक गीत पूरी दुनिया में मशहूर हैं मुख्तलिफ मतलब डिफरेंट वक् वक तहजीबों तहजीब होंगी है जी कल्चर सभ्यता मुख्तलिफ तहजीबों के होते हुए भी हमारा देश भारत कौमी यक ज तई इनू बोलदा यक जहती बोल यक जहती होंगी कि एकता कि एक, एक खूबसूरत और जीती जागती मिसाल है हम अपने देश भारत पर हिंदी अपना गर्व कह दें इत लिखा फख्र करते हैं वैसे बड़ा इजी से का टॉपिक ये दी लैंग्वेज जो जड़ी सी कि बहुत ज्यादा मुश्किल शब्द नहीं सीगे सो मैं आस करता हूं मैं आस करता हूं कि ये ਤੁਸੀਂ बड़ा जल्दी ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਲੋਗੇ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰੋਗੇ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਖੋਗੇ सो ਕੱਲ ਦਾ بڑا ਟੋਪਿਕ ਹੈ ਥੋੜਾ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਥੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਲਵਾਂਗੇ सो ਅੱਜ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਅਗਲੀ ਕਲਾਸ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ